अस्सलाम वालेकुम जी व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। जो आपकी खिदमत में लेके आए हैं ये आयरन, ठीक है। इसको किस तरीके से ठीक करते हैं, इसमें मसला ये आ रहा है, इसका ऑटोमेटिक जो है वो वर्क नहीं कर रहा। तो इसको जो है ऑटोमेटिक को आप किस तरीके से रिप्लेस करेंगे, ठीक है। तो मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा इसको वीडियो में देख के कि आपने किस तरह इसको तब्दील करना है, ठीक है। वीडियो को मुकम्मल पूरा देखें। तो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो इंशाल्लाह आप वीडियो देखें।